तो दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि हम जो भी आवाज़ सुनते हैं उसकी एक फ्रीक्वेंसी होती है और एक नॉर्मल इंसान सिर्फ 20 हर्ट्ज से लेकर 20,000 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी तक की आवाज़ ही सुन सकता है, जबकि बहुत से जानवर जैसे कि डॉग्स इस फ्रीक्वेंसी बैंड के बाहर जाकर भी आवाज़ों को सुन पाते हैं। जैसे जैसे हम लोग बूढ़े होते हैं, हमारी सुनने की क्षमता धीरे धीरे कम होती जाती है और एक समय ऐसा भी आता है जब हमको चिड़ियों के चहचहाने या कील के गिरने की आवाज़ भी नहीं आती। क्या हुआ? क्या आपको भी ऐसी कुछ आवाज़ें सुनाई नहीं देती हैं? तो क्यों ना आप यहाँ पर अपने सुनने की क्षमता का एक छोटा सा लेकिन बहुत ही एक्यूरेट टेस्ट ले लें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक ज़रूर करना, ताकि मैं और इसी तरह के इंटरेस्टिंग टेस्ट आपके सामने ला सकूं। तो दोस्तों, अब करना क्या है? सबसे पहले अपने हेडफोन्स लगा लें और एक शांत जगह पर चले जाएं। अब आपको अलग अलग फ्रीक्वेंसी की आवाज़ें सुनाई जाएंगी और जहाँ तक की आवाज़ें आप सुन पा रहे हैं वहाँ पर इस वीडियो को पॉज करके वो नंबर को नोट कर लें, क्योंकि वो आपकी सुनने की क्षमता की लिमिट होगी। तो आइए शुरू करें। तो चलिए अब देखते हैं यहाँ पर कितने लोगों की एवरेज से ज़्यादा सुनने की क्षमता है। अगर आप लोग 15,000 हर्ट्ज तक की आवाज़ें सुन पा रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक करें, वरना अपनी लिमिट की फ्रीक्वेंसी अपनी एज के साथ कमेंट बॉक्स में लिखकर शेयर करें और जानें कि आपको कोई परेशानी है या नहीं। देखिए, अगर आपको नहीं सुनाई दे रहा है 15,000 हर्ट्ज तक तो भी घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर एज भी एक फैक्टर हो सकता है। कोशिश करते रहिए, एक बार फिर से इस टेस्ट को लीजिए और चेक कीजिए आपके मोबाइल फ़ोन या कंप्यूटर की वॉल्यूम ऑन है। और फिर भी अगर आपको 15,000 हर्ट्ज तक की फ्रीक्वेंसी की आवाज़ें नहीं सुनाई दे रही हैं तो मैं रिकमेंड करूँगा किसी अच्छे से कानों के डॉक्टर को जाकर अपना चेकअप करा लें। धन्यवाद।